BMW। ये देखिए युग स्लाइडें हमने चेंज किए BMW का, इसमें प्रॉब्लम था। ये देखो इसमें प्ले हो गया है। चेंज किए। ये देखो आप देख सकते हैं, ये रिप्लेस किया हमने इसका। स्टीयरिंग नॉइस का प्रॉब्लम था इसका, स्टीयरिंग रैक और ये स्टीयरिंग यूक स्लाइडिंग। मैं देखो ये रिप्लेस कर दिए। क्या आप देख सकते हैं